الحميد والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم ومكرم سامعين الكرام اور ایمان والے بھائیو آج ہم زکات اور صدقے کے متعلق کچھ مختصر بات کریں گے سب سے پہلے تو میں نے حضرات کے سامنے جس آیت کریمہ کی تلاوت کی اس میں اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ ان لوگوں کو دردناک سزا کی خوشخبری سنا دو جو سونے اور چاندی کو جمع کر کے رکھتے ہیں اور اللہ تعالی کی راہ میں اللہ تعالی کے راستے میں خرچ نہیں کرتے ہیں ایک دن ایسا آئے گا کہ اسی سونے اور چاندی پر جہنم کو دہکایا جائے گا اور اسی کے ذریعے سے ان لوگوں کی پیشانیوں کو اور ان کے پہلوؤں کو اور ان کے پیٹھوں کو داغا جائے گا یہ ہے وہ خزانہ جو تم نے اپنے لیے جمع کیا تھا لو چکھو اپنی سمیٹی ہوئی چیز کا مزہ انسان کو جس طریقے سے اپنی جان اور اپنی اولاد سے محبت ہوتی ہے اسی طرح انسان کو اپنے مال سے بھی محبت ہوتی ہے مال اور جان کی محبت اگرچہ فطری چیز ہے لیکن انسان مال اور جان کا مالک نہیں ہے بلکہ وہ امین ہے اور خزانچی ہے اور اس کا محافظ ہے جان و مال کا اصل مالک اور حقیقی مالک تو اللہ تبارک و تعالی ہے مالک جس طریقے سے امین کو اور خزانچی کو مال کے خرچ کرنے کا اور اس کے رکھنے کا حکم دے گا اسی طرح امین کو اور محافظ کو خرچ کرنا پڑے گا یہ نہیں ہو سکتا کہ امین اور خزانچی مالک کے خلاف ورزی کرے اور مالک کی مرضی کو نظر انداز کرے ایک کافر اور ایک مشرک کی یہ سوچ ہو سکتی ہے کہ جو مال اس کو اس کے باپ دادا سے ملا ہے یا اس کے خون پسینہ ایک کر کے اس نے کمایا ہے وہ تو یہ سوچ سکتا ہے کہ یہ میرا مال ہے اور اس میں میرے مال کے اندر کسی کو کوئی ہدایت دینے کا حق نہیں ہے لیکن ایک مومن شخص جو اللہ تبارک و تعالی پر ایمان رکھتا ہے وہ اس بات پر بھی ایمان رکھتا ہے کہ میرے پاس جو کچھ ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کا دیا ہوا ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کی امانت ہے اللہ تبارک و تعالی پر ایمان لانے کا تقاضا یہ ہے کہ تم اللہ کے حکم کو مانو اور اس کے مال میں اس کی ہدایت کے مطابق تم زکات ادا کرو اور صدقہ ادا کرو اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم میں فرماتے ہیں آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ فالذین آمنوا منکم وانفقوا لهم اجر کبیر کہ ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر اور خرچ کرو اس پر جس پر اللہ تبارک و تعالی نے تم کو نائب بنایا ہے تم کو خلیفہ بنایا ہے جو لوگ اللہ تبارک و تعالی پر ایمان لائیں گے
और उसके दिए हुए माल में से खर्च करेंगे तो उनके लिए उसके उसका बड़ा अजर है, अल्लाह तबारक व तआला उस पर बड़ा अजर देगा। ज़कात, अल्लाह तबारक व तआला ने ज़कात को इंसानों के गुनाहों के धोने का जरिया बनाया है। अल्लाह तबारक व तआला ने सदके को इंसानों के गुनाहों के धोने का सदका बनाया है। जब इंसानों के गुनाहों की कसरत की वजह से अल्लाह तबारक व तआला का गज़ब भड़कता है, जब अल्लाह तबारक व तआला गुस्से होते हैं, तो यही वो सदका है जो अल्लाह तबारक व तआला के गुस्से को ठंडा कर देता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फरिश्तों ने अल्लाह तबारक व तआला से पूछा कि ए बारी तआला, क्या तुमने पहाड़ से भी ज्यादा कोई ताकतवर चीज पैदा की है? तो अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि जी हाँ, मैंने लोहे को पैदा किया है जो पहाड़ को रेजा रेजा कर देता है। फरिश्तों ने पूछा कि क्या तूने लोहे से भी ताकतवर कोई चीज पैदा की है? तो अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि जी हाँ, मैंने आग को पैदा किया है कि वो आग लोहे को पिघला कर रख देती है। फरिश्तों ने पूछा कि क्या तूने आग से ज्यादा कोई ताकतवर चीज को पैदा किया है? तो अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं कि जी हाँ, मैंने पानी को पैदा किया है जो आग को बुझा देती है। फरिश्तों ने पूछा कि क्या पानी से कोई ताकतवर चीज तूने पैदा की है? तो अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि जी हाँ, मैंने हवा को पैदा किया है कि वो पानी को उड़ा कर रख देती है। फिर फरिश्तों ने फिर सवाल किया कि क्या तूने हवा से भी ज्यादा ताकतवर चीज पैदा की है? तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया जी हाँ, वो इब्ने आदम का सदका है कि उसका दाया हाथ खर्च करता है और बाएं हाथ को खबर भी नहीं होती। इंसान का सदका ये बेहतरीन सदका है कि इंसान एक हाथ से खर्च करे और उसके दूसरे हाथ को मालूम भी नहीं। ये पहाड़ और लोहा, पानी, आग और ये हवा, ये मादी कुव्वतें हैं और ये सदका और ज़कात और रूहानी कुव्वतें हैं। और रूहानी कुव्वतें जो होती है वो मादी कुव्वतों से ज्यादा असरअंदाज होती है और ज्यादा मुअस्सिर होती है। और अल्लाह तबारक व तआला चाहते हैं कि बंदे रूहानी कुव्वत और रूहानी ताकत हासिल करें। सदके से माल में कमी नहीं होती है, सदका माल को घटाता नहीं है बल्कि सदका माल को बढ़ाता है। बहुत से लोग यही धोखे में पड़े हुए होते हैं कि हम सदका करेंगे, हम ज़कात निकालेंगे तो हमारे मालों में कमी हो जाएगी। ये बिल्कुल दुरुस्त बात नहीं है, बल्कि हदीस पाक में साफ आया है कि सदका माल को बढ़ाता है, कम नहीं करता है। और अल्लाह तबारक व तआला उसे बंदे के नामाए आमल में जमा करते हैं और उसे उस वक्त अता करते हैं जब उसके उसकी सबसे ज्यादा जरूरत होती है। एक मर्तबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से दरियाफ्त किया कि बताओ, तुम में से किसी को अपने माल के मुकाबले में अपने वारिस का माल ज्यादा पसंद है? तो सहाबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमको अपने माल के मुकाबले में अपने वारिसों के माल से ज्यादा मोहब्बत नहीं है। जाहिर बात है कि इंसान को अपने माल से मोहब्बत होती है। तब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमने जो कुछ अल्लाह के यहाँ भेज दिया है, यानी जो तुमने सदका किया, जो तुमने ज़कात अदा की, जो तुमने अल्लाह के रास्ते में अदा किया और किसी की मदद कर दी, तो तुमने ये अल्लाह के यहाँ भेज दिया, ये तो तुम्हारा माल है। लेकिन जो तुमने बचा कर रखा है वो तुम्हारे वारिसों का माल है। सदका जो सदका अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह की खुशनुदी के लिए, अल्लाह को राजी करने के लिए अदा किया जाए, उसकी कोई मिकदार मुतय्यन नहीं है। उसके लिए साहिब माल का होना जरूरी नहीं है, बल्कि जब जहां कोई जरूरतमंद नजर आए उसकी मदद कर दे, और राय खुदा में अगर जरूरत पेश आए तो हस्बे मुताबिक राय खुदा में भी खर्च करे।
उसके लिए साहिब माल का होना जरूरी नहीं है, उसके लिए किसी मिकदार का मुतय्यन होना जरूरी नहीं है, उसके लिए साल का गुजरना जरूरी नहीं है। हाँ, सदके की एक मुतय्यन शक्ल ज़कात है। ज़कात उस मुसलमान पर फर्ज होती है जो साहिब निसाब हो, यानी जिसके पास 52.5 तोला चांदी और 7.5 तोला सोना या उसके बराबर की मालियत का, उसके बराबर की कीमत का मालिक हो, तो साल में एक मर्तबा उस माल पर ज़कात वाजिब होती है जो रोजमर्रा की जरूरत से ज़ाइद हो, यानी रोजमर्रा की जो जरूरियात है उससे ज्यादा हो और उस पर एक साल गुजर गया हो। ऐसे माल पर सिर्फ एक साल में एक मर्तबा ज़कात वाजिब होती है और वो भी सिर्फ 2.5% वाजिब होती है। उसके अलावा ज़रई पैदावार यानी खेतियों में, इसी तरीके से माले तिजारत में, इसी तरीके से जानवरों में भी ज़कात वाजिब होती है और इसका भी मुस्तकिल निसाब फिका की किताबों में मौजूद है, उसको वहां से देखा जा सकता है। यहाँ बताना मकसूद ये है कि ज़कात सिर्फ उसी मुसलमान पर फर्ज होती है जो साहिब निसाब है। इंसान जब ज़कात अदा करता है तो ज़कात अदा करने से उसका दिल पाक हो जाता है। क्यों? इसलिए कि उसके दिल से दुनिया की मोहब्बत निकल जाती है और उसके दिल में अल्लाह और उसके बंदों की मोहब्बत पैदा हो जाती है और उसका जो बाकी माल होता है वो भी पाक हो जाता है। और जिस माल की ज़कात अदा नहीं की जाती वो बदस्तूर नापाक रहता है और उस माल में कोई खैर व भलाई नहीं होती, उसमें कोई बरकत नहीं होती। सेहतमंद इस्लामी मुआशरे के लिए जरूरी है कि हर मुसलमान पाबंदी के साथ ज़कात अदा करे ताकि ये माल एक या चंद मालदारों के दरमियान जमा होकर न रह जाए बल्कि तमाम लोगों के दरमियान गर्दिश करता रहे और उससे जरूरतमंद लोग फायदा उठा सके और जरूरतमंद लोग उसको इस्तेमाल कर सके। इसलिए सिर्फ मालदारों के पास जमा नहीं रहना चाहिए बल्कि उसको ज़कात की सूरत में या ताउन की सूरत में या सदके की सूरत में उसको निकालना चाहिए। जिस तरीके से जिस्म की तंदुरुस्ती के लिए और सेहतमंदी के लिए जरूरी है कि जिस्म के अंदर, जिस्म की रगों में जो खून है वो मुसलसल गर्दिश करता रहे, रुकने न पाए, इसी तरीके से ज़कात का हाल है और माल का हाल है कि माल ये वो गर्दिश करता रहे ताकि जो जरूरतमंद लोग हैं, जो गुरबा है, जो फुकरा है, वो उसको इस्तेमाल में ला सके और अपनी जरूरत को पूरा कर सके। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने ज़कात को एक इबादत करार दिया है। ज़कात ये कोई टैक्स नहीं है, टैक्स तो इंसान मजबूरी में अदा करता है, ये इबादत जो है वो बंदा खुशी से अल्लाह ताला को राजी करने के लिए अंजाम देता है और उसके अंजाम देने के बाद वो अल्लाह तबारक व तआला की रहमत और मगफिरत का उम्मीदवार होता है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में फरमाया वमा तुनफिकू मिन खैरिन फलिअन्फुसिकुम, कि जो कुछ तुम खर्च करते हो तुम्हारे अपने भले के लिए है, वमा तुनफिकूना इल्ला बितिगा वजहिल्लाह, और तुम खर्च इसीलिए करते हो कि तुमको अल्लाह तबारक व तआला की खुशनुदी हासिल हो, अल्लाह ताला की रजामंदी हासिल हो। وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى اليكم وانتم لا تظلمون, और जो तुम खर्च करोगे कि तुमको उसका पूरा पूरा बदला दिया जाएगा, तुमको उस पर पूरा पूरा सवाब अदा किया जाएगा, तुम्हारी हक तल्फी नहीं की जाएगी, तुम पर जुल्म नहीं किया जाएगा। ये अल्लाह तबारक व तआला ने साफ फरमाया। इंसान ज़कात और सदका निकाल कर अपने उन भाइयों पर खर्च करता है जो अपनी जरूरियात की जिंदगी आसानी से पूरी नहीं कर सकते, वो अपनी जरूरत को पूरा करने में मालदारों के मोहताज होते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने मालदारों के माल में उनका हिस्सा मुकर्रर कर दिया है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में फरमाया वल्लदीन फी अमवालिहिम हक्कुल लिस्साइल वल महरूम, कि वो लोग जिनके मालों के अंदर साइल और महरूम का एक हिस्सा मुकर्रर है,
अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयते करीमा में गुरबा को, फुकरा को और नादारों को नहीं कहा कि तुम मालदारों के दर पर जाओ और तुम उनके दर पर जाकर हाथ फैलाओ, बल्कि मालदारों को कहा कि तुम उनके हक को पहचानो, तुम नादारों को पहचानो, गुरबा को पहचानो और मालदारों को तलाश करके उन तक उनका हक पहुंचाओ। नादारों को ये नहीं कहा, गुरबा को ये नहीं कहा कि तुम मालदारों के दर पर जाओ और हाथ फैलाओ, बल्कि मालदारों की जिम्मेदारी है कि वो गुरबा को और फुकरा को और मसाकिन को तलाश करे और उन तक उनका हक पहुंचाए। और अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में मिस्किनों की और ज़कात के जो सदकात के जो मसारिफ है उसकी पूरी फहरिस्त अल्लाह तबारक व तआला ने खुद कुरान करीम में बयान कर दी है कि इन्नम सदकात लिलफुकरा वलमसाकीन वलआमिलीन अलैहा वलमुअल्लफति कुलूबहुम वफिर रिकाब वलगारिमीन वफी सबीलिल्लाह वबनिस सबील। अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत करीमा में 8 मसारिफ को बयान किया है कि ये लोग ज़कात के सदकात के मुस्तहिकीन है, इसी लोग इन्हीं लोगों को ज़कात अदा की जाए। आजकल तो मालदार लोग भी भीख मांगने के लिए निकल खड़े पड़े हैं और उसको अपना डंडा उसका पेशा बना लिया है और भीख मांगने के लिए मुख्तलिफ किस्म के तरीके इख्तियार करते हैं। और दूसरा जो आदमी सेहतमंद और मजबूत होता है वो मजदूरी करने के बजाय हाथ पैर को हिलाने के बजाय वो लोगों के सामने हाथ फैलाता है। ऐसे लोगों के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो लोग मालदार हैं और जो सेहतमंद हैं, जो काम कर सकते हैं, मजदूरी कर सकते हैं, उनके लिए ज़कात और सदका हलाल नहीं है, उनके लिए ज़कात और सदका हराम है। लेकिन बाज लोग ऐसे जरूरतमंद होते हैं जो अपने गैरत और अपने हया की वजह से हाथ नहीं फैलाते, ऐसे लोगों को तलाश करके ज़कात देना और उनको सदका देना ये बहुत बड़ी नेकी है। और आज का जो दौर है, ये जो वबा का दौर है, ऐसे दौर में ऐसे जमाने में बहुत से लोग हमको चेहरे से और जिस्म से तंदुरुस्त नजर आते हैं, खुशो खुर्रम नजर आते हैं, लेकिन दिल उनके टूट चुके होते हैं। इसलिए कि ये ऐसा जमाना, ऐसी वबा फैली हुई है कि उसमें सारे धंधे और कारोबार और जो मुलाजमत है, जो नौकरियां हैं, वो सब बंद हो चुकी है। वो बेचारे, उन्होंने कभी अल्लाह के सिवा किसी के सामने हाथ फैलाया नहीं होता है, इसलिए वो हाथ फैलाने से शर्म महसूस करते हैं। आज इस बात की जरूरत है कि ऐसे लोगों को तलाश किया जाए, अपने पड़ोसी के हाल को दरियाफ्त करे कि भाई उनके घर खाना पकता भी है कि नहीं, अपने मोहल्ले में, अपने सोसाइटी में हम निगरानी करें कि किसको खाने की, पीने की और राशन की जरूरत है, हम उनको राशन दिलवा दें। ऐसे लोगों को तलाश करके इन लोगों को ज़कात देना और इन लोगों को सदकात की रकम देना ये बहुत बड़ी नेकी है। अगर ऐसा नहीं कर सकते तो ये कहकर दे दो कि ये कुछ कर्ज है, फिर तुम मुझे अदा कर देना, फिर तुम उनको माफ कर दो। या अगर वो ज़कात के मुस्तहिकीन भी है तो उनको ये जरूरी नहीं है कि ज़कात देकर ही मान दिया जाए, बल्कि ये कहकर दे दिया जाए कि ये मेरी तरफ से हदिया है। ज़कात का अलग इस्तेमाल करना जरूरी नहीं है। तो ऐसे लोगों को तलाश करके देना ये बहुत बड़ी नेकी है। और आज ये जो वबा फैल हुई है, हजरत अक्दस मौलाना मुफ्ती अहमद खान पुरी दामत बरकातुहुमुल आलिया की अभी चंद दिनों पहले 2 मिनट की एक क्लिप आई थी, उन्होंने आजीजाना दरख्वास्त की है कि आज जो हालात पैदा हुए हैं इससे तमाम मुसलमान, तमाम लोग बखूबी वाकिफ है। हजरत ने फरमाया कि इसमें अल्लाह तबारक व तआला की तरफ खास रुजू किया जाए, खास मुतवज्जे हो जाना चाहिए और ताकीदन फरमाया कि हर शख्स को अपनी तरफ से सदका अदा करना चाहिए, रोजाना सदका निकालना चाहिए। सदके की कोई बड़ी मिकदार मुतय्यन नहीं है,
बल्कि अपनी ताकत के मुताबिक रोजाना अपने घर के अफराद के हर एक की तरफ से सदका निकालना चाहिए। अगर घर में 5 अफराद है तो 5 की तरफ से, अगर 10 है तो 10 की तरफ से अपने हैसियत के मुताबिक सदका निकालना चाहिए। इसलिए कि हदीस पाक में आया है कि सदका अल्लाह तबारक व तआला के गुस्से को, गजब को ठंडा कर देता है। ये अल्लाह तबारक व तआला हमारे गुनाहों की वजह से नाराज हो चुकी है, गुस्से में है, इसलिए हमें चाहिए कि हम तौबा और इस्तिगफार ज्यादा करें। और हजरत मुफ्ती साहब ने फरमाया कि कसरत से अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैही, चलते फिरते कसरत से इसको पढ़ा करें और कसरत से दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विर्द किया करें, और खास तौर पर दुआएं मांगे और गिड़गिड़ाए और इस्तिगफार करें और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ रुजू करें कि अल्लाह तू अपने फजल व करम से ये जो वबा हम पर आई हुई है उसको दूर कर। तो हमें चाहिए कि हम ज्यादा से ज्यादा सदका निकालने की कोशिश करें। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको इस रमजान के महीने का पहला अशरा खत्म हो चुका है, जैसी इबादत करनी चाहिए थी ऐसी इबादत हमने नहीं की, अब दूसरा अशरा शुरू होने जा रहा है, मगफिरत का अशरा है। हमें चाहिए कि हम अपने गुनाहों की मगफिरत कराएं। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको हमारे गुनाहों को माफ करे और मगफिरत तलब करने की ज्यादा से ज्यादा तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआ अन अल हमदुलिल्लाह।